सो हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप जानते हैं, मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है और मेरे को आज चौथा दिन हो चुका है, पर मेरी तबीयत में कोई भी आराम नहीं लग रहा है। तो जैसे कि डॉक्टर ने कहा कि मुझे स्टीम लेना चाहिए, तो मैं उसी तरीके से ही स्टीम ले रही हूँ। केतली में मैंने पानी गर्म किया, बाल्टी में डाला, थोड़ा सा बाम डाला, फिर मैंने टावल से थोड़ा खुद को ढका। ये मैंने 10 मिनट तक प्रोसेस किया, 10 मिनट तक मैंने स्टीम ली। उसके बाद फिर मैंने अपने फेस को अच्छे से कवर करके रखा, क्योंकि एकदम से उठाना नहीं चाहिए, ठंडी हवा लग जाती है। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।